चौधरी एंड टुडे आई विल शो यू हाउ टू रन द पाइथन प्रोग्राम बट फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड ए सॉफ्टवेयर टू रन द पाइथन एंड द सॉफ्टवेयर शुड बी यूज ऑन हियर दैट इज पाइथन आइडल फॉर यूज ऑफ पाइथन आइडल यू नीड टू इंस्टॉल इट तो So, for the installation, you need to follow some points. First point is, search Python IDLE free download from Google. Second point is, download the software from proper website. Since you need to choose the proper website for the downloading the software. Okay, because it is very important. And next, you need to install the software. After installation of the software, we will run the Python program. Let's see how to run a Python program through the Python IDLE software. Okay, let's go. For run the Python program, we need to search Python IDLE from start button. Okay, you can first you need to open the Python IDLE software. Okay, Python IDLE. Yeah, I have searched this software and also it is available on here. Then click on it. Actually, it is opening. But one more thing is you all need some knowledge about the Python code before you run the Python program. So just you need some knowledge about the Python codes or Python statements. I think you all have some ideas of Python. And next I will see how to write basic Python program and how to run it. मीन्स कैसे पाइथन प्रोग्राम को लिखते हैं एंड कैसे इसको रन करते हैं. फर्स्ट पॉइंट हम जो दिखाना चाहते हैं एक बेसिक प्रोग्राम को यहाँ पे लिखेंगे उसके बाद इसको रन करवाएंगे. धीरे धीरे हम दिखाएंगे यूज ऑफ डेटा टाइप एंड नॉर्मल बेसिक कैलकुलेशन प्रोग्राम. नेक्स्ट आई विल शो द प्रोग्राम विथ कंडीशनल स्टेटमेंट. That is if, else, use of if, else, if, else, if, else, if, else. Okay, so let's start. Okay, next, first we need to click on new file. Here I will write the Python code. Okay, here I will write the Python. सो बेसिकली पाइथन में ज़्यादा कुछ लिखने की जरूरत नहीं है. जो काम करना है जस्ट उसको लिखना है. ठीक है ना, ज़्यादा कुछ लिखने की जरूरत है. सपोज फर्स्ट जो पाइथन प्रोग्राम हम बनाने वाले हैं क्या है वो? ना, फर्स्ट एक मैसेज प्रिंट करना है. जैसे कि एक प्रोग्राम लिखेंगे जिस प्रोग्राम को चलाने के बाद हम लोग एक मैसेज डिस्प्ले. ठीक है ना, जैसे कि print एक कमांड है. यू कैन से ऑल्सो इट इज इंस्ट्रक्शन एंड विद इन प्रिंट यू कैन राइट समथिंग. ओके, प्रिंट एक फंक्शन है. यू कैन ऑल्सो से इंस्ट्रक्शन और कमांड एंड विद इन प्रिंट यू कैन राइट एनीथिंग ऑन हियर एंड दिस रिटेन मैसेज शुड बी डिस्प्लेड ऑन द आउटपुट स्क्रीन. मतलब प्रिंट के अंदर तुम जो लिखोगे मतलब आप लोग जो यू लिखोगे वो आपको डिस्प्ले कर देगा. ठीक है, कोई बात नहीं, नॉर्मल प्रोग्राम है, सबको समझ में आ ही जाएगा. जैसे कि वेलकम टू द क्लास. ठीक है ना, टू द CL. ठीक है, वेलकम टू द क्लास. लेट्स सेव द प्रोग्राम. ओके,
for saving the program, you need to click on save. You can also press Ctrl S. Print message. Print image. You can provide any name on here, okay? You can also choose the location where you want to save this program. My location is D drive. This is my folder where I have saved this program. And after save, you can run this program. You can run this program by pressing F5 or directly click on run and run module. And this is the shortcut F5, run this. Look at there. Here I have written the program and output shown on here. Welcome to my class. Okay, this is the basic program, and I think you all understood the running of the Python program. Next, I will go to the next program, that is the multiplication of two numbers. Okay, so next, again, I create new file for that, that is multiplication. Okay, and same place, my location is the same location. Then I have saved this program, and again I have write new code for performing the multiplication operation. Multiplication means two number input lena hai user se, then usko multiply karne ke baad display karna hai. Display matlab ye print ki jariye display karna padega, matlab Python mein kuch bhi display karo, ठीक है ना, वो आपको प्रिंट के जरिए करना है. ठीक है, पहले दो वेरिएबल के अंदर दो वैल्यू ले लेते हैं, जैसे कि ए के अंदर एक नंबर ले लेते हैं. मल्टीप्लिकेशन के लिए दो नंबर का जरूरत होता है मिनिमम, तो हम दो नंबर ले लेते हैं इनपुट के जरिए, मतलब न्यूमेरिकल वैल्यू लेना पड़ेगा. ठीक है ना, तो न्यूमेरिकल वैल्यू लेने के लिए हम लोगों को पहले इनपुट लेने के लिए इनपुट फंक्शन है. ठीक है, हम लोगों के पास इनपुट, इसके अंदर लिखना है एंटर नंबर. ठीक है, ऑल्सो क्या करना है, सेकेंड नंबर इनपुट लेना है बी के अंदर. एंटर नंबर 1, नंबर 2, सी is equal to A into B. Okay, then क्या करना है, ये जो सपोज एक नंबर ले लिया इनपुट के जरिए, दूसरा वाला नंबर ले लिया, लेकिन यहाँ पे एक बात है, इनपुट के जरिए जो नंबर लेंगे ना, एक्चुअली नंबर फॉर्मेट में नहीं रहता है, बेसिकली ये स्ट्रिंग फॉर्मेट में रहता है. तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो स्ट्रिंग में नंबर जो लिया जा रहा है उसको न्यूमेरिक में कन्वर्ट करना है, जैसे कि इंट और फ्लोट. इंट मतलब नॉन फ्रैक्शनल वैल्यू और फ्लोट मतलब फ्रैक्शनल. तो हम लोग नॉन फ्रैक्शनल लेके ही काम करना चाहते हैं, दैट इज इंटीजर. सो यहाँ पे इंट फंक्शन यूज करना पड़ेगा इसको इंटीजर में कन्वर्ट करने के लिए. बेसिकली ये इनपुट जो नंबर कुछ भी लेता है स्ट्रिंग में लेता है, इसको स्ट्रिंग को तो हम लोग एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन कुछ नहीं कर सकते, इसलिए दोनों नंबर जो मैंने ले लिया इसको क्या किया, पहले ये नंबर को, पहले मैंने क्या किया,
जो नंबर मैंने इनपुट लिया है यहाँ पे, ये बेसिकली टेक्स्ट फॉर्मेट में है, मतलब 10 जो आ रहा है ये टेक्स्ट फॉर्मेट में है। उस फॉर्मेट में हम लोग एडिशन और सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके लिए हमने क्या किया, ये जो इनपुट के जरिए जो नंबर लिया जा रहा है इसको हमने इंट फंक्शन के जरिए, जो इंट फंक्शन है इसके जरिए, ये देखो इंट फंक्शन के जरिए इसको हम लोगों ने इंटीजर में कन्वर्ट कर लिया, मतलब नॉन फ्रैक्शनल वैल्यू में कन्वर्ट किया, एक न्यूमेरिक नंबर है। ऐसे ही सेकेंड नंबर को भी सिमिलरली मैंने इंटीजर में कन्वर्ट कर लिया। अब दोनों नंबर ए एंड बी के अंदर है, इन दोनों को मैंने क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है ना। मल्टीप्लिकेशन के बाद जो रिजल्ट आया है आप इसको डिस्प्ले करना, ठीक है, बी आर आई एन टी। डिस्प्ले करने के लिए मैंने बोल ही दिया कि प्रिंट फंक्शन यूज करना जरूरी है। सो प्रिंट फंक्शन के अंदर, प्रिंट फंक्शन के मतलब प्रिंट फंक्शन के पैरेंथेसिस के अंदर, उसके बाद डबल कोट के अंदर जो लिखेंगे वही डिस्प्ले करेगा, जैसे कि मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लिकेशन इज, ठीक है ना, मल्टीप्लिकेशन इज देन कोमा देन सी। ओके आई थिंक यू ऑल अंडरस्टूड व्हाट आई वांट टू से। ओके मल्टीप्लिकेशन इज सी, मतलब ये मल्टीप्लिकेशन इज मैसेज दिखेगा हम लोगों को, उसके बाद कोमा देके जो भी वेरिएबल यहाँ पे डालेंगे उसका रिजल्ट हम लोग देख पाएंगे, ठीक है ना। मतलब कोमा देके जो वेरिएबल मैंने डाला, सी के अंदर जो मल्टीप्लिकेशन आया है यहाँ पे, वो हम लोगों को उसका रिजल्ट हम लोग को डिस्प्ले कर देगा, ठीक है। इसको रन करने के बाद हम लोगों को पता चल जाएगा, सेव करते उसके बाद सिमिलरली रन में जाके रन मॉड्यूल इंटर नंबर, फर्स्ट नंबर मांग रहा है यहाँ पे, देखिए आप लोग इंटर नंबर वन, जैसे कि फोर डाल, बेसिकली फोर जो फोर ले रहा है ना, ये बेसिकली स्ट्रिंग में आ रहा है, इसको इंटीजर में कन्वर्ट कर रहा है, कौन, ये इंट मेथड, ठीक है। देन ए के अंदर डाल दिया, उसके बाद मैंने इंटर डाल दिया तो दूसरा नंबर मांगेगा, मांग रहा है, उसके बाद मैंने फाइव डाल दिया, ठीक है ना। ये क्या है, फाइव डालने के बाद यहाँ पे ये भी सेम होगा, बेसिकली फाइव पहले ये स्ट्रिंग मतलब टेक्स्ट के हिसाब से लेंगे, उसके बाद इंटीजर इसको इंटीजर में कन्वर्ट कर देगा, मतलब न्यूमेरिक। देन बी के अंदर वो वैल्यू आ जाएगा, आप दोनों में मल्टीप्लिकेशन होगा, मुझे लगता है 20 आने वाला है। अब सी के अंदर 20 आएगा, मतलब रिजल्ट आने वाला है मल्टीप्लिकेशन इज इक्वल टू 20, ठीक है, एंटर, मल्टीप्लिकेशन इज इक्वल टू 20। ओके आई थिंक you all understood what I want to say, okay. Next I will show the next program. Next program is area of circle, or you all try circumference of circle, okay. So area of circle I similarly save as area of circle. Area of CIR. Okay, you can put any name on here, and I also save this Python program on the same location. Okay, then save. Okay, next I will write down. First, what we all needed for that area of circle के लिए क्या क्या जरूरत है ना, first हम लोगों को area of circle के लिए radius r का जरूरत होता है, तो radius का हम लोग input लेंगे, that is the pi r square। actually area of circle का जो property है वो है area is equal to pi r square, I into R into R. Here R represents the radius. Okay na? So here हम लोग यहाँ पे radius का input लेंगे, जैसे कि R, R A D I U S. Okay, radius को input लेंगे.
लेकिन रेडियस बेसिकली फ्रैक्शन में भी आ सकता है और इंटीजर में भी आ सकता है, मतलब पॉइंट में भी आ सकता है, इसलिए हम लोग इसको फ्लोट में लेंगे। फ्लोट मतलब ये फ्रैक्शनल नंबर लेता है, ठीक है ना, फ्लोट मतलब ये फ्रैक्शनल नंबर लेता है, तो मतलब ये इनपुट कुछ भी ले सकता है, ठीक है ना, बट स्ट्रिंग में लेगा। तो क्या करना पड़ेगा हम लोगों को, हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, इसको फ्रैक्शन वाला नंबर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। फ्रैक्शन वाला नंबर में कन्वर्ट करने के लिए ये फ्लोट फंक्शन यूज करते हैं, ठीक है। आप फ्लोट ये जो नंबर लेंगे इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दें, मतलब फ्रैक्शन नंबर में कन्वर्ट कर दिया है ये और इसके अंदर रख दिया बस। और नेक्स्ट जो काम है, पाई का वैल्यू लेना पड़ेगा, जैसे कि पी आई। पाई का वैल्यू हम लोगों सबको पता है 22/7, बट उसका जो वैल्यू आता है something. You can also write down 22/7 on here. 3.14. You can also write down the 3.14. ठीक है ना। आप हम लोग क्या करने वाले हैं, उसका एरिया का जो प्रॉपर्टी है यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं, जैसे कि ए आर ए एरिया वेरिएबल के अंदर वो वाला प्रॉपर्टी लिखेंगे, ठीक है ना। तो इसको लिखने के लिए हम लोगों के पास रेडियस भी है। एरिया का जो प्रॉपर्टी है, एरिया इज इक्वल टू पाई इनटू रेडियस इनटू रेडियस, ये भी लिख सकते हैं, या फिर हम लोग क्या कर सकते हैं, पाई इनटू रेडियस स्क्वायर, जैसे कि पाई इनटू रेडियस स्क्वायर, रेडियस स्क्वायर लिख सकते हैं, या फिर हम लोग रेडियस इंटू रेडियस लिख सकते हैं, दोनों सेम ही है। तो रेडियस इंटू रेडियस तो सभी लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे कैसे रेडियस स्क्वायर लिखना है वो हम दिखाएंगे, ठीक है ना। एक्चुअली यहाँ पे स्क्वायर तो ऐसे तो नहीं लिख सकते जैसे हम लोग खाते पे लिखते हैं, जस्ट ऐसे लिखना है रेडियस, ठीक है, डबल स्टार, डबल स्टार, ठीक है, रेडियस डबल स्टार। जैसे कि इसका मतलब हुआ ये, इसको ब्रैकेट में डालना है क्योंकि ये अलग चीज है, ठीक है ना, ऐसे होगा पाई इनटू रेडियस स्क्वायर, मतलब पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना, रेडियस स्क्वायर। ये क्यू होता तो रेडियस डबल स्टार 3, मतलब आर टू दी पर 5 होता तो रेडियस डबल स्टार 5, ठीक है ना, ऐसे ही हम लोग लिखते हैं। बस ये एरिया आ चुका है, आप इसको हम लोग डिस्प्ले कर देना है, मतलब एरिया ऑफ सर्कल, ओके, एरिया ऑफ सर्कल। तो ये जो रिजल्ट आने वाला है ये एरिया ऑफ सर्कल, एरिया ऑफ, ठीक है, एरिया ऑफ सर्कल, एरिया ऑफ सर्कल, ठीक है ना। मतलब यहाँ पे एक मैंने रेडियस को ले लिया और पाई का जो वैल्यू है वो तो फिक्स है 22/7, तो इसका इनपुट लेने का जरूरत नहीं है। उसके बाद मैंने वो प्रॉपर्टी अप्लाई किया पाई रेडियस स्क्वायर, पाई इनटू रेडियस स्क्वायर, रेडियस डबल स्टार 2 मतलब रेडियस स्क्वायर, ठीक है, मतलब रेडियस टू दी पावर 3 होता मतलब रेडियस क्यूब होता तो रेडियस डबल स्टार 3 होता, ठीक है। उसके बाद जो मतलब ये कैलकुलेट करने के बाद एरिया आ जाता है एंड यहाँ पे अब इसको हम लोग सेव करेंगे, ठीक है, देन इसको हम लोग रन करेंगे। यहाँ पे इंटर नंबर दिखा रहा है बट हम लोग इसको ऐसे ही कुछ दे देते हैं, ये एरिया ऑफ सर्कल आ चुका है, लेकिन उससे पहले हम लोगों को एक चीज करना है, यहाँ पे इंटर नंबर लिखा है, यहाँ पे मैसेज सही तरीके सही देना होगा, जैसे कि इंटर रेडियस, सॉरी इंटर रेडियस, इंटर रेडियस, ठीक है ना। अब इसको सेव कर लेते हैं, टाइप प्रेस करेंगे तो रन हो जाएगा, ये इंटर रेडियस, ठीक है। अब यहाँ पे कोड डालते हैं, जैसे कि कोड का रेडियस 50.2, ओके। यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करके देख लेते हैं, ये वाला यहाँ पे साइड कर देते हैं, इसको साइड कर देते हैं थोड़ा, मतलब
मतलब इसको कॉमन लाइन कर देंगे, तो कॉमन लाइन मतलब इसको रिमार्क्स किल बना देते हैं। यहाँ पे कोई भी कोड के आगे, तो कोई भी स्टेटमेंट के आगे हैश डाल दिया ना, तो ये कमेंट लाइन बन जाता है, तो वो कोड काम नहीं करेंगे। तो इसके बदले में हम लोग क्या लिखने वाले, पाई कंट्रोल सी, इसको कॉपी करने वाले, मतलब जिस कुछ नहीं, सबको पता है, रेडियस इनटू रेडियस करेंगे, मतलब सिर्फ देखे लेंगे प्रॉपरली हम लोगों ने जो किया वो काम कर रहा है या नहीं, ठीक है ना। ओके, ये हो चुका है, आप इसको सेव करेंगे, ठीक है, आप इसको रन करेंगे। ओके, सेम वैल्यू डालते हैं यहाँ पे, 4 50.24, मतलब ये काम कर रहा है, ये दोनों का मतलब ये दोनों का वैल्यू सेम आता है, रिजल्ट का सेम आता है, ठीक है ना। तो ये पूरा ठीक ठाक है। आप हम लोग कंडीशनल स्टेटमेंट को देखने के लिए जा रहे हैं, तो आप लोगों के लिए जो होमवर्क है, फर्स्ट होमवर्क है सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल, सरकमफेरेंस ऑफ, जो फर्स्ट होमवर्क है सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल, ये कैलकुलेट करना है, सबको प्रॉपर्टी हम सोच लेते हैं कि पता है। नेक्स्ट होमवर्क जो है, ठीक है ना, एरिया ऑफ ट्राइंगल, नेक्स्ट होमवर्क क्या है, एरिया ऑफ ट्राइंगल, नेक्स्ट होमवर्क क्या है ना, एरिया ऑफ रेक्टेंगल, नेक्स्ट होमवर्क है एरिया ऑफ रेक्टेंगल, ठीक है ना। ये आप लोग ट्राई कीजिए प्रैक्टिस के लिए, ठीक है ना, हम लोग जो देखते हैं उसको प्रैक्टिस करना जरूरी है, ठीक है ना। प्रोग्रामिंग मतलब सिर्फ पढ़ना नहीं लिखना नहीं, बेसिकली मेन इम्पॉर्टेंट है प्रैक्टिस, जितना हम लोग प्रैक्टिस करेंगे उतना ही हम लोगों का ग्रोथ होगा एंड बेस्ट प्रोग्रामिंग कर पाएंगे, ठीक है। बहुत सारा बातें हो गई, नेक्स्ट प्रोग्राम में जाते हैं। ये वाला जो प्रोग्राम हम दिखाने वाले हैं, ये कंडीशनल स्टेटमेंट लेके एक प्रोग्राम बनाया जाएगा, मतलब यहाँ पे एक प्रोग्राम दिखाएंगे, ए और बी दोनों वैल्यू हम लोग यहाँ पे लेंगे, उसके बाद देखेंगे दोनों वैल्यू में से बड़ा कौन है और छोटा कौन है, मतलब हम चेक करेंगे ग्रेटर देन ग्रेटर और लेजर वैल्यू, मतलब व्हिच वैल्यू इज ग्रेटर। तो सिमिलरली इसको सेव कर लेते हैं, ग्रेटर बिटवीन टू नंबर्स, ग्रेटर ओके, मैं सेव कर रहा हूं, ठीक है। आप यहाँ पे ग्रेटर बिटवीन टू नंबर्स मतलब दो नंबर को यहाँ पे पहले इनपुट लेना है, जैसे कि यहाँ पे इसको फिर से इंट कर देते हैं, क्योंकि जहां पे फ्रैक्शन का जरूरत होता है वहां पे हम लोग फ्रैक्शन लेंगे बेसिकली, नहीं तो हम लोग बेसिकली इंटीजर देके काम करेंगे। यहाँ पे ए वेरिएबल के अंदर एक वैल्यू इंटीजर वैल्यू लेते हैं, और सिमिलरली बी वेरिएबल के अंदर एक वैल्यू सेम है, तो यहाँ पे इंटर नंबर 1, सिमिलरली इंटर नंबर 2, दो नंबर ले रहा है ना, इंटर नंबर 2 दो नंबर ले लिया, ये बी के अंदर आने वाला है। आप ए एंड बी के अंदर कंपैरिजन होगा जैसे कि इफ स्टेटमेंट के जरिए होगा, ठीक है ना। यहाँ पे हम लोग लिखने वाला है इफ, एक्चुअली आप सब लोग इफ के बारे में सोचिए, इफ का मतलब क्या होता है, इफ समबडी डू समथिंग देन इट विल बी हैपन, मींस सपोज सोच लेते हैं हम लोग चाय बनाना चाहते हैं, तो हम लोग पास क्या है, कुछ वाटर हम लोग बॉइलिंग कर रहे हैं, ठीक है ना, उसके अंदर नमक डाल दिया तो चाय थोड़ी ना बनेंगे ना, हम लोग चाय बनाने वाले हैं तो नमक डाल दिया तो चाय कभी नहीं होगा, जैसे कि चाय बनाने वाले हैं, तो उसके लिए हम लोग क्या, इफ वी पुट टी ऑन बॉइल्ड वाटर देन इट विल बी मेक, इट विल मेक
मेड एज ओके, मतलब हम लोग इफ वी विल पुट टी इनटू द बॉइल्ड वाटर देन इट विल टेस्ट एज टी, इफ वी पुट सॉल्ट इनटू द बॉइल्ड वाटर देन इट विल नॉट बी ट्रीटेड एज टी, दैट इज द कॉन्सेप्ट। मीन्स ये करेंगे तो ये होगा, नहीं तो अलग कुछ होगा, ऐसे ही कुछ हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। जैसे कि ए के अंदर जो वैल्यू यहाँ पे आया है, चेक करने वाले हैं ये दोनों में से कौन सा नंबर ग्रेटर है, तो ए ग्रेटर देन बी ऐसे लिखेंगे। मतलब यहाँ पे एक थोड़ा मैथमेटिकल टर्म है, लेकिन यहाँ पे रिप्रेजेंट ऐसे ही किया जाता है, ए ग्रेटर देन बी, ठीक है ना। ए ग्रेटर देन बी मतलब ए में जो वैल्यू आया है उसका वैल्यू बी का जो वैल्यू है उससे बड़ा हुआ तो ये ई के अंदर आ जाएगा, मतलब उसका नंबर बड़ा हो, ए के अंदर जो वैल्यू है उसका नंबर ये बी का जो वैल्यू है उससे बड़ा हुआ तो ये ईप के अंदर आएगा, ए का वैल्यू बी से बड़ा हुआ तो ईप स्टेटमेंट में अंदर आएगा। मतलब यहाँ पे हम लोग एक पिन स्टेटमेंट डाल देंगे, मतलब हर स्टेटमेंट हर प्रोग्राम में पिन बहुत जरूरी है, क्योंकि प्रिंट एक फंक्शन है जो आपका मैसेज डिस्प्ले करेगा किसको, यूजर। यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, ए इज ग्रेटर, सॉरी ए इज, ठीक है, ए इज जी आर ई एन टी, ठीक है ना, ए इज ग्रेटर। नहीं तो मतलब ये ईप के अंदर ए का वैल्यू बी से बड़ा हुआ तो ए इज ग्रेटर होगा ना, लेकिन ए का वैल्यू बी का जो वैल्यू है उससे बड़ा नहीं हुआ, मतलब तब क्या, तब बी बड़ा हो जाता है, ए का वैल्यू बी का वैल्यू से बड़ा नहीं हुआ मतलब बी ग्रेटर हो जाता है। तो ये लिखने के लिए एल्स पार्ट का जरूरत होता है, ठीक है ना। जैसे कि एल्स यहाँ पे कोलोन डालते हैं, उसके बाद ये इफ का स्टेटमेंट ऐसे ही है, इफ के अंदर ब्रैकेट के अंदर ये कंडीशन डाला गया है, ठीक है ना, अब उसके बाद कोलन देना है, देन इफ का, ये इफ का स्टेटमेंट है, मतलब ये स्टेटमेंट इफ के अंडर में है, ये तभी समझ में आएगा जब इफ के बाद कोई ये इंडेंट जब हम लोग डालेंगे, मतलब एक टैप स्पेस, इसको टैप प्रेस करेंगे तो ये इतना स्पेस आ जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे और कुछ लिखना है तो देखो ऑटोमेटिकली टैप स्पेस आ जाता है, मतलब यहाँ पर भी कुछ लिखेंगे तो ये इफ के अंडर में आ जाएगा। जब भी हम ये वाला टैप स्पेस, मतलब ये जो इंडेंटेशन है इसको हटा देंगे ना, ठीक है ना, तब ये इफ के अंडर में नहीं है, ठीक है ना। ऐसे ही एल्स का भी सेम है, एल्स का कोलोन देने के बाद जब इंडेंटेशन डाल दिया मतलब क्या है, ये एल्स के अंडर में, तो एल्स के अंदर में कब आएगा, जब इफ ट्रू नहीं होगा, तो ए का वैल्यू बी से बड़ा नहीं हुआ है मतलब बी ग्रेटर, मतलब बी इज, ठीक है ना, बी इज ग्रेटर। मुझे लगता है सबको समझ में आ ही चुके, मतलब थोड़ा बहुत आइडिया हो चुके, ठीक है ना। इसको हम क्या करते हैं, सेव करते हैं, सेव करने के बाद इसको हम लोग रन कर देंगे। सिमिलरली इसको रन करने के लिए देख लेते हैं, यहाँ पर भी एक नंबर मांगेगा, जैसे कि 4 डाल दिया, ऐसे ही 5 डाल दिया, तो दिख ही रहा है फर्स्ट वैल्यू ए में जाता है, यहाँ पे जो दिख ही रहा है फर्स्ट वैल्यू ए में जाता है, सेकेंड वैल्यू बी में जाता है, तो दिख ही रहा है कि ए का वैल्यू बड़ा नहीं है, मतलब बी इज बिग दिखाना चाहिए, अब बी इज ग्रेटर दिखाना चाहिए, दिखा दिया, ठीक है ना। ऐसे ही और एक प्रोग्राम यहाँ पे हम बनाते हैं, जैसे कि इवन और ऑड, हाउ टू डिटेक्ट इवन एंड ऑड, मतलब एक नंबर इनपुट लेना है, ये नंबर लेने के बाद हम लोग चेक करेंगे जो नंबर हम लोगों ने इनपुट लिया वो इवन है या ऑड है, लेकिन कैसे चेक करेंगे, पहले ये बोलिए एक नंबर कब इवन होता है, जब एक नंबर को दो के जरिए डिवाइड कर पाएंगे तब ये वो इवन है, नहीं तो ऑड है। ये लॉजिक को हम लोगों को प्रोग्राम में बिल्ड करना है, मतलब वहां पे
ये जो मैंने अभी अभी बोला, एक नंबर लेने के बाद उसको दो के जरिए डिवाइड कर पाएंगे तो तभी ये इवेंट हो पाएगा। मतलब हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, इसके लिए एक लॉजिक बिल्डअप करना पड़ेगा। तो देखते हैं, ठीक है ना? तो इसके लिए एक ही नंबर लेना जरूरी, उससे पहले नया फाइल बना लेते हैं, सेवेज इवेन और इवेन इवन और ओके। इवन और करने के लिए एक ही नंबर इनपुट लेना है, ये एक अंदर एक नंबर इनपुट ले रहा है, जो नंबर ले रहा है ना उसको हम लोग चेक करेंगे, जो एक के अंदर जो नंबर है ये इवन है या नहीं। मतलब एक को हम लोग दो के जरिए डिवाइड करेंगे, डिवाइड करने के बाद एक को हम लोग क्या करेंगे, एक को हम लोग दो के जरिए डिवाइड करेंगे। तो डिवाइड कब होगा, जब हम लोग मतलब डिवाइड तो 5 भी डिवाइड हो सकता है, लेकिन कंप्लीट डिवीजन उसको हम लोग नहीं कहेंगे। मतलब 4 को 2 के जरिए डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर 0 आता है, तभी इसको हम लोग कंप्लीट डिवीजन कहेंगे, ठीक है ना? मतलब जिस नंबर को 2 के जरिए डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर 0 आएगा, ठीक है ना, उसको ही हम लोग इवन बोलेंगे, नहीं तो वो ऑड हो जाता है, जैसे कि यहाँ पे वो करने वाला है। तो यहाँ पे बेसिक आइडिया तो मिल ही चुका है, ए को हम लोग डिवाइड करने के बाद जो रिमाइंडर आने वाला है वो 0 होगा तो इवन, मतलब ए को 2 के जरिए डिवाइड करने वाले हैं हम लोग। तो उसके लिए हम लोग डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर चाहिए, ठीक है ना, कोसेंट नहीं चाहिए। तो ए मॉड्यूल, इसको कहते हैं मॉड्यूलो डिवीजन और मॉड्यूलस। ये कॉमन लाइन देखिए यहाँ पे लिख देते हैं कि ये जो है बेसिकली है, इसको हम लोग परसेंटेज कहते हैं, बट यहाँ पे हम लोग इसको मॉड्यूलो डिवीजन कहेंगे, मॉड्यूलो डिवीजन। इसको हम लोग कहेंगे मॉड्यूलो डिवीजन, मॉड्यूलो डिवीजन पर, ठीक है ना, या फिर मॉड्यूलस, मॉड्यूलस ऑपरेटर कह सकते। मॉड्यूलो डिवीजन ऑपरेटर और मॉड्यूलस, ठीक है ना, ये जो परसेंटेज है यहाँ पे ये नाम से जाना जाएगा, मॉड्यूलो डिवीजन और मॉड्यूलस, ठीक है ना। आप वही देखेंगे, मतलब ए के अंदर जो वैल्यू आया है, ठीक है, उसको 2 के जरिए मॉड्यूलो डिवीजन करेंगे। मतलब ए वेरिएबल का जो वैल्यू है उसको 2 के जरिए मॉड्यूलो डिवीजन करेंगे तो रिमाइंडर आने वाला है। तो देख लेते हैं जो रिमाइंडर आने वाला है वो 0 है या नहीं, ठीक है ना। आप सबको शायद समझ में आ चुके हैं, ए के अंदर जो वैल्यू मैंने ले लिया, ठीक है ना, इंटीजर लेना है, नहीं तो फ्रैक्शन में तो नॉर्मली उसे भी हम लोग दे सकते हैं, कोई बात नहीं, कोई भी डेटा टाइप ले सकते हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है। एक्चुअली ये हम क्या कर रहे हैं वो यहाँ पे इम्पोर्टेंट है। तो ए के अंदर जो वैल्यू मैंने लिया उसको 2 के जरिए डिवाइड किया, ठीक है ना, उसको हम लोग बेसिकली मॉड्यूलो डिवीजन कहते हैं। तो 2 के जरिए डिवाइड करने के बाद मतलब एक के अंदर जो बोले उसको 2 के जरिए मॉड्यूलो डिवीजन किया, देन उसका रिमाइंडर 0 आया तो ये ए आया तो इवन, ठीक है, नहीं तो। और ई फेल्स के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया हो ही चुके हैं, ठीक है ना, आप इसको ना चलाने वाले यहाँ पे नंबर 1 देने का जरूरत नहीं, क्योंकि इंटर नंबर लिखेंगे ये ना, क्योंकि 2 नंबर होता तो 1 को देते, बस इसको रन करो। यहाँ पे 5 देते हैं, ठीक दिखा रहा है,
ऐसे ही इसको फिर से रन करते हैं, A5 प्रेस करेंगे तो रन हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे चार देते हैं, मतलब 4 देते हैं, इवन है, मतलब ये रिजल्ट इवन आ रहा है। यहाँ पे ऑड, यहाँ पे ऑड आया है, यहाँ पे इवन आया है। ठीक है, आज का क्लास यही तक है। आई थिंक यू ऑल अंडरस्टूड एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। एंड अच्छा लगा तो लाइक कॉमेंट एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट क्लास आने वाला है, ठीक है, लेट्स वेट। थैंक यू।